गली में धूल और धुआं फैला है। नाक अचानक हलचल करने लगती है, जैसे कोई अलार्म बज रहा हो। नाक के अंदर बेहद तेज सेंसर होते हैं जो खतरनाक कणों को पहचानते ही दिमाग को अलर्ट भेज देते हैं। छींक 1 सेकंड में सब कुछ बाहर फेंक देती है, बिना पूछे बिना रुके, बिल्कुल कार के एयर बैग की तरह। बहुत बार लोग खुद नहीं जानते कि क्या खतरा था। नाक ने छुपा हुआ दुश्मन पहले ही बाहर निकाल दिया। फूल हो, धूल हो या धुआं, हमारी नाक हर बार हमें बचाने के लिए तैयार है।